मिष्टी तुम्हें भी आइसक्रीम खानी है? अरे चिंटू इसमें से निकाल के दे दो। ये लो मिष्टी। बेटा थैंक यू आइसक्रीम देने के लिए। ये लो मिष्टी खाओ। हैं ये क्या? अरे ये तो बर्फ है। अरे ये क्या दिया तुमने हमें? उल्लू बनाया तुम्हें। कैसी लगी आइसक्रीम आपको? भैया। हाँ मिष्टी क्या हुआ? भैया मुझे भी आइसक्रीम चाहिए। मिष्टी तू टेंशन मत ले, मैं तेरे लिए अभी आइसक्रीम बनाता हूँ और इनसे भी बढ़िया आइसक्रीम बनाऊंगा तेरे लिए। ओके बनाओ भैया। ये बनाएगा आइसक्रीम। अब मैं बनाऊंगा मिष्टी के लिए आइसक्रीम इन बनाना और फ्रूट्स की मदद से। देखना कितनी शानदार आइसक्रीम बनाऊंगा। दूध भी डालूंगा, इन्हें छील लेता हूँ। अब इसके अंदर इसे डाल देता हूँ। अब इसे चिपका देता हूँ। अरे चिंटू बेटा तू फालतू में इतनी मेहनत कर रहा है। कोई भी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब नहीं करेगा। हाँ और ना ही कमेंट करेगा। सब लोग लाइक करेंगे, देख लेना तुम। अब इस दूध को इसमें डालकर इसे फ्रिज में रख देता हूँ और अब इसे चालू कर देता हूँ। चलो अब ये जम चुकी है। अब इसको हटा लेता हूँ और ये तैयार हो गई। ये लो मिष्टी खाओ। बहुत अच्छी है।